असल वरहतल वरक मौलाना इब्राहिम देवला साहब की आवाज़ में बहुत ही प्यारी कारगुजर अल्लाह पाक की तरफ से दो बड़ी चीज़ें बहुत ही ज़बरदस्त बयान जजा कंगा यही दो अल्लाह की तरफ से आती है और नबियों के जरिए से दिलाई जाती है लोगों को इलम क्योंकि अल्लाह ताला तल्ला पर ईमान लाना ये तो एक कतई चीज़ है लेकिन ईमान लाने के बाद फिर ईमान का क्या तकाजा है क्योंकि ये दुनिया है और दुनिया ताल्लुक की जगह है इंसानों में और हैवानों में ये फर्क हैवानों के कोई ताल्लुक नहीं होते कोई ताल्लुकात नहीं न कराबत का रिश्तेदारी का न वतन का न माल मिलकियत के जितने तालुकत होते हैं इंसानों के में से कोई जानवरों में नहीं होते इसलिए अपने उसूली के बका बाहम के जो उसूल है वो जानवरों में नहीं है हमारे यहां बाहम का उसूल है जो फूका कहते हैं कि एक दूसरे के ताल्लुक एक दूसरे के हजात एक दूसरे से पूरे होंगे मसलन मुझे बाल कटवाने की जरूरत है और ना को पैसे की जरूरत है तो निजाम ये बनाया कि ये बाल कटवाएगा और वो पैसे लेगा दो भी कपड़े धोएगा और वजनाबादी में सुख्री मतलब आयत का कि तुम में से बाज को बाज के लिए ऐसा बनाया है इसको बकाय बहम फुका कहते हैं के इन दोनों की हाजात का और इनकी जरूरियात का बका एक दूसरे पर मौक़ूफ़ है इसलिए इनके अहकाम मिले जुले हैं इनको इल्म के बगैर गुजारा नहीं है नहीं तो वो कैसे हक की रियायत करेंगे इसलिए इल्म सीखना फर्ज किया गया जी हाँ हाज़ात भी पूरी करे हक भी अदा करे दोनों क्योंकि दुनिया में अल्लाह ताला ने अपने लिए तो ईमान और इखलास ये अपने लिए रखा है मुझ पर ईमान लाओ और मेरे मुखलिस लहुद्दीन कि उनको कोई हुक्म नहीं दिया गया था सिवाय इसके कि वो इबादत के लिए मुखलिस है मुखलसी तरकीब में ये हाल है और हाल कैद के माने में होता है हाल शर्त और कैद के माने में तो कई इबादत इस शर्त के साथ होगी कुछ भी अखलाश है तो इबादत का ये अखलास ये जरूरी है तो अल्लाह ताला के लिए तो इबादत है और अल्लाह तला के लिए तो इखलाश है फिर इस इखलास इस इखलास को इलम के साथ आरास्ता करना है अगर मुखलिस है और इलम नहीं है तो ये गोलू करेंगे क्या करेंगे गोलू करने वाला मुखलिस होता है क्योंकि उसको अमल, अमल में तरक्की चाहिए ना इसलिए खुदूस मन कर वो तीन आदमी आए थे ना आपके पास कि हम रोजा रोजा रखा करेंगे और शादियां नहीं करेंगे और रात भर जो तो ये तीनों के मुखलिस होने में कोई शक नहीं है बनावट है खुश हो सकता है इनके मुखलिस होने में कोई शक नहीं है लेकिन नारा इखलास काफी नहीं है हाँ ये इखलास इल्म के साथ ऐसे हो जो सलाम मुझे नहीं देखते हो मैंने शादियाँ की है मेरे बच्चे हैं मैं सोता हूं खाता हूं रोज़ा रखता हूं ऐसे रहो ये दिया। इल्म दिया ऐसा इलम जो कहा जाएगा उस, उस, उसको उसको एतात कहा जाएगा ये इलम दिया तो इलम की वजह से जितने कमजोरियां हैं कमी है ये निकल जाती है हमको सही इल्म सल्लल्लाहु वसल्लम के जरिए से मिला है और कामिल इल्म मिला है ऐमानियात हो इबादत हो मामलात हो माशरत हो अखलाक हो हर लाइन का इल्म मिला है ये ये इल्म है ये तरीका ये कार है और इस तरहकार का ये अजर इनाम है हर काम में यहाँ तक कि हदूद यानी शरी सजाएं हैं शरी सजाओं के तरीके बताए उसकी फजीलतें बताई तो इस इल्म में अल्लाह ताला के हुदूद कुयूद ये बताएं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म दिया गया है वो अला अतम दिया गया तो मेरे भाई और बुज़ुर्गों जिस तरह हमने मौलाना इबादुल्ला साहब की ये प्यारी कारगुज़ारी सुनी जिसमें उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीक़े से वो बातें हमें बताई है जो हमें बिल्कुल पता नहीं थी और ये बुजुर्ग लोग बहुत ही पहुँचे हुए आदमी हैं सारे के सारे जितने भी ओलामा कराम हैं हमें इनके बयान डेली बेसिस पर देखना चाहिए और इनको फॉलो करना चाहिए और हमारे चैनल को भी लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें बेल आइकन पर क्लिक करें जजाक माशाल्लाह